वेलकम टू अब्बास जोहर ऑफिशियल। आज मेरे पास आई है होंडा CG 125। ये वीडियो सिर्फ़ और सिर्फ 125 यूज़र के लिए जो अपनी बाइक सुन करना चाहते हैं। ये ख़ास वीडियो उनके लिए है अगर आपके पास पुराना मॉडल है या नया मॉडल है। इसके अंदर अक्सर हमें फेस करना पड़ता है इशू 125 के अंदर ना साउंड नहीं मिलता, तकरीबन ये इशू आता है। इस बाइक के अंदर भी सेम इशू यही था। इसके अंदर इशू ज़्यादातर जो भाई को फेस करना पड़ रहा था, भाई ने काफ़ी जगहों से काम भी करवाया लेकिन वो मसला हल नहीं हो पाया भाई का ना। अब इसके अंदर इशू क्या था वो मैं आपको सबसे पहले गाइड कर देता हूँ। इसके अंदर ना डेढ़ हफ्ते के अंदर इस गाड़ी के अंदर टैपिट ढीले हो जाते थे, फिर भाई टाइट करवाते थे, फिर 1 से 1.5 हफ्ते के बाद फिर दोबारा ढीले हो जाते थे। तो मुस्तकिल ये इशू इस गाड़ी के अंदर चल रहा था। तो इंशाल्लाह पहले मैं आपको गाइड कर देता हूँ कि ये किस वजह से इशू आता है ना, टैपिट ढीले होने का बार बार ना। ये इस चीज़ को मैं इंशाल्लाह आपको पहले गाइड कर देता हूँ, फिर उसके बाद मैं इंशाल्लाह आपको ये भी गाइड करने वाला हूँ कि आपने 125 किस तरह से सुन करनी है। अक्सर भाइयों का कमेंट भी आ रहा होता है कि यार हमारे सब कुछ हमने काम करवा लिया लेकिन हमारी बाइक फिर भी सुन नहीं हुई। उसकी वजह क्या होती है कि आप वीडियो स्किप कर देते हैं, आप पूरी वीडियो वॉच करते ही नहीं है, तो जिसकी वजह से आपकी बाइक के अंदर साउंड हमेशा रह जाता है, सुनलेस बाइक नहीं होती। तो सबसे पहले चले मैं आपको गाइड कर देता हूँ। देखें इसके अंदर जो हमें यूरो है ये ठीक है, शादी नहीं है। इसके अंदर ये पुशिंग रोड लगी हुई है। सबसे पहले तो अगर आपकी बाइक के अंदर बार बार ये टैपिट वाला इशू चल रहा है तो आप ये पुशिंग रोड यूरो की हटा दें। आपने डालनी है ये वाली, ठीक है, ये डाल दें इसके अंदर। उसके बाद इसके आपने रोकर पंजा नया डाल देना है। देखें खर्चा तो होगा तो इंशाल्लाह आपकी बाइक के अंदर काम भी हो रहा है और सुन 100% होगी। वीडियो स्किप नहीं करनी, फिर से कह रहा हूँ, ठीक है। रोकर पंजा आपने इसके अंदर डाल देना है। ये सेटिंग उसके लिए बता रहा हूँ जिस गाड़ी के अंदर बार बार टैपिट डीले होते हैं, ठीक है। रोकर पंजा डाल देना है आपने। दूसरी चीज़ आपने रोकर पिन देख लेनी है, अगर कटी हुई है तो नहीं डाल दो, नहीं कटी हुई तो यही चलेगी, ठीक हो गया। उसके बाद रोकर आपने चेक कर लेने हैं, दोनों ये कटे हुए हैं, नए डाल दो। रोकर आपने नए डाल देने हैं, ठीक हो गया, ये चीज़ हो गई। और चौथी चीज़ ये आपने इसके वॉल चेक कर लेने हैं। वॉल के ऊपर से इसकी जो टेपर है, बाज़ वक़्त अक्सर हल्के क्वालिटी के वॉल होते हैं, ये भी कटना शुरू हो जाती है। ये वॉल की टेपर आपने लाजमी चेक कर लेनी है। अच्छा, मैं इसके अंदर जो वॉल डाल रहा हूँ ये पॉइंट के डाल रहा हूँ। यूरो के अंदर जो आए हैं वो CDI के वो छोटे होते हैं ना, तो इससे क्या होगा हमारी गाड़ी का शूट अच्छा हो जाएगा। अगर आप भी चाहते हैं कि शूट भी आपको पिक भी अच्छा चाहिए तो आप ये वॉल पॉइंट के डाल दो, मोटी कॉलर वाले होते हैं, ठीक है। ये मिल जाएंगे आपको पार्ट्स की दुकान से। अब दूसरी चीज़ ये तो हो गया, हमारा क्लियर हो गया कि हमारी बार बार टैपिट डिले हो रही थी। एक चीज़ तो ये मैंने आपको सब गाइड कर दी, इन चीज़ों की वजह से ये इशू आता है ना, ठीक है। अब दूसरी चीज़ आपने अपनी 125 को सुन कैसे करना है। सुन करने के लिए सबसे पहला जो स्टेप लेना है वो लेना है आपने केम गरारी का, ठीक हो गया। केम गरारी आपने चेक करवा लेनी है कि अगर ख़राब है या कट गई है तो आपने ये नहीं डाल देनी है। उसके बाद आपने सबसे जो ज़्यादा इम्पोर्टेंट चीज़ है वो केम की पिन होती है। सबसे बड़ा जो किरदार होता है वो केम की पिन का होता है। अगर केम की पिन आपकी लूज़ है तो कभी भी आपको बाइक 125 का इंजन सुन नहीं मिलने वाला। आपने अभी देखें इसके भी पहले मैजिक लगाई हुई थी, कहीं से काम करवाया था भाई ने, अब मैंने इसके अंदर लगवाई है ओवर साइज़ की पिन। ये लाजमी चेक करवाना, आपने इसी तरह से ओवर साइज़ की पिन लगवा लेनी है, ठीक है। केम गरारी हमने नहीं डाल दी और बाकी सारी चीज़ें आपको इंशाल्लाह मैंने गाइड कर दी हैं। ये सारी चीज़ें आपने चेक करना है, उसके बाद इंशाल्लाह इसका फिट करना है, आपको 100% गाड़ी सुन मिलेगी। और आपने इसके अंदर गैस किट ना गत्ते वाली यूज़ नहीं करनी, गैस किट आपने लोहे वाली ही यूज़ करनी है। इसके अंदर आपने गत्ते वाली बिल्कुल भी यूज़ नहीं करनी। ये इसीलिए बार बार कह रहा हूँ क्योंकि बहुत सी छोटी छोटी चीज़ें होती हैं, आपने वीडियो स्किप नहीं करनी, ये सारी चीज़ें आपने नोट करनी है। वॉल सील में इसके अंदर जापानी डालने वाला हूँ। इस तरह से काम करवाएं, इंशाल्लाह आपको 100% परफॉर्मेंस मिलेगा। ओके, अल्लाह हाफ़िज़। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। बाकी भाई को कोई इशू हो तो कमेंट में पूछ लें कि इस चीज़ का इशू आ रहा है, इस चीज़ का इशू आ रहा है, तो इंशाल्लाह आपको रिस्पॉन्स मिलेगा। ओके, अल्लाह हाफ़िज़।